सब्सक्राइब कीजिए आरजे टिप्स एंड ट्रिक्स यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हेल्थ टिप्स और होम रेमेडीज सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार, आरजे टिप्स एंड ट्रिक्स यूट्यूब चैनल पर आप सबका बहुत बहुत स्वागत है और एक नए वीडियो के साथ। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे खांसी दूर करने का एक बहुत आसान घरेलू नुस्खा के बारे में। जब हमें खांसी जैसी समस्या होता है तब हम जल्दी से कोई दवाइयों का प्रयोग नहीं करते हैं, क्योंकि इससे साइड इफेक्ट होने का खतरा होता है। ज़्यादातर लोग खांसी जैसी समस्या के लिए दवाइयों का प्रयोग नहीं करते हैं, खास करके जो लोग गाँव में रहते हैं, और दवाइयों का प्रयोग करने से खांसी जल्दी से दूर भी नहीं होता है। आज हम आप लोगों को एक बहुत आसान घरेलू नुस्खा बताएंगे, जिससे आप खांसी बहुत आसानी से बिना कोई साइड इफेक्ट के घर पे ही दूर कर सकते हैं। इस नुस्खा के बारे में जानने के लिए वीडियो पूरा देखते रहे। वीडियो में आगे जाने से पहले मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, जो लोग अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ नीचे दिए हुए लाल सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को अभी सब्सक्राइब कर ले, बिल्कुल फ्री में। और साथ ही साथ जो बेल आइकन दिख रहा है उसको भी ऑन कर दीजिए, ताकि ऐसा ही वीडियो आप लोगों के पास डेली पहुँचते रहे। तो आइए जान लेते हैं इस नुस्खा के बारे में। दोस्तों, इस नुस्खा को बनाने के लिए 3 चीज़ें चाहिए: शहद, तुलसी का पत्ता और अदरक। आशा करता हूँ ये चीज़ें आप लोगों को बहुत आसानी से मिल जाएगा। सबसे पहले 5 तुलसी का पत्ते और 1 टुकड़ा अदरक एक साथ मिलाकर दोनों का रस निकाल ले। फिर उस रस को थोड़ा सा गुनगुना गर्म कर ले। उस गुनगुना गर्म रस में थोड़ा सा शहद मिलाकर पी लीजिए। ऐसे ही दिन में 2-3 बार पीते रहिए। आशा करता हूँ आप लोगों का खांसी बहुत आसानी से दूर हो जाएगा। दोस्तों, और भी कुछ बातें मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ। ये जो घरेलू नुस्खा होता है हर किसी पर एक जैसा काम नहीं करता है, इसीलिए आप लोगों को यही नुस्खा 3-4 दिन करते रहना होगा। 3-4 दिन के अंदर यदि कोई भी रिजल्ट इससे मिलता है तो आप ये नुस्खा आजमाते रहिए, नहीं तो डॉक्टर से जाकर ज़रूर मिले। और दोस्तों, जब खांसी शुरू हो तभी आपको ये नुस्खा उपयोग करना होगा। और खांसी यदि 2 हफ्ते से ज़्यादा हो जाए तो डॉक्टर से जाकर ज़रूर मिले। उम्मीद करता हूँ आप लोगों के लिए ये वीडियो फ़ायदेमंद साबित होगा। और वीडियो को पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिए और शेयर भी कीजिए अपनी बाकी दोस्तों के साथ। ऐसा ही वीडियो डेली पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस चैनल पर हेल्थ, ब्यूटी, होम रेमेडीज़ एंड फिटनेस से जुड़े हुए वीडियो आप लोगों को डेली मिलता रहेगा। और दोस्तों, आप नीचे कमेंट करके हमें बताइए जो नेक्स्ट में कौन सा टॉपिक पर आप लोगों को वीडियो चाहिए। तो ये वीडियो यहीं तक, फिर मिलेंगे ऐसा ही और एक अगले वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।